इंडिया वर्सेस मालदीव्स, बॉयकॉट मालदीव्स, और हजारों ट्वीट्स पॉपिंग अप इन ट्विटर फ्रॉम सेलिब्रिटीज लाइक शाहरुख खान, सलमान खान, जॉन अब्राहम, प्रियंका चोपड़ा, इवन क्रिकेटर्स लाइक सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, एंड फ्रॉम लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ पॉलिटिशियंस का जो ट्वीट्स है, बॉयकॉट मालदीव्स, डोंट गो टू मालदीव्स, कैंसिल योर टिकट टू मालदीव्स, व्हाट द हेल इज हैपनिंग गाइस। मतलब पिछले 48 आवर्स में आई एम ओनली हियरिंग ओनली दिस काइंड ऑफ हॉरिबल न्यूज़ेस, and these kind of news is popping up everywhere, including the important platform like Twitter. Maldives, जो बहुत ही important travel destination था especially Indians लोगों के लिए, और वही celebrities जो जाके वहाँ style में posing ऐसे दिए करते थे, ऐसे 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 ऐसे, वही celebrities are now suddenly saying, don't go to Maldives, हम कभी Maldives नहीं जाएंगे, and politicians of Maldives talking ill about our PM Modi ji and especially our India suddenly all of sudden. तो ऐसा issue उठता है guys कि जो इतने सालों से दोस्ती के relationship में थे India के साथ, nearly from more than 50-60 years, and India have really been their great support, why Maldives is behaving like that and what exactly is this issue? मतलब अभी भी मेरे बहुत सारे followers and बहुत सारे friends को ये बात पता नहीं है, तो वही मैं इस vlog में आपसे कहने जा रहा हूँ guys. तो बिफोर दैट प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर एक्साइटिंग इन्फोस लाइक दिस. तो चलते हैं व्लॉग की तरफ. दिस इज योर निरंजन आयंगर एके गॉड्स डीमन एंड आई वेलकम यू ऑल टू माई चैनल वन मोर टाइम गाइस, लेट्स गो. सो बिफोर कमिंग टू द एक्चुअल सिचुएशन, let's see a small history between India and Maldives. So as you all know guys, Maldives is a small nation which is just 298 square kilometer. मतलब एक छोटा सा नेशन है जो इंडिया के एक छोटा सा स्टेट से भी छोटा है Maldives. मतलब even it might be smaller than even the smallest state of our nation, Goa guys. You heard it right. तो उसके बाद Maldives is having islands like 1119 islands present in it, मतलब 1190 islands, out of which 200 islands are human friendly. मतलब इन 200 island में celebrities हो या हम हो या कोई भी हो जो honeymoon पे जाते हैं couples, वो सब जाके मजा करके enjoy करके आते हैं Maldives में. तो ऐसा है guys, before Maldives just had comprisal of Tamil Nadu people, Kerala people and Sri Lanka people. So these many population were just going and settling down in Maldives. Later Maldives had accepted Islam, matlab they converted themselves into a Muslim nation and they became an independent nation. Phir bhi since the year 1965 when they got independence, India has been a great support to Maldives. Matlab you heard it right, just as we got independence in 1947, Maldives had got independence in 1965 from Britishers. Phir us time se leke aaj tak India has been a great support to Maldives. And even in Maldives there was a issue in the year 1980 when some of the Sri Lankan mercenaries, matlab Sri Lanka ke jo thugs the rowdies the, wo Maldives ke bade bade businessmen ke sath milke Maldives ke government ko girana chahte the. They attacked against the Maldives president itself. They did a conspiracy against Maldives president, matlab ek shadyantra unhone aisa rachaya ki Maldives ke government ko gira ke they wanted to take care of the government. Even that time in the year 1980, India had deployed bunch of army from our nation to Maldives. मतलब एरोप्लेन से, जैसे PUBG में आपने खेला होगा, एरोप्लेन से मतलब हम जैसे नीचे उतरते हैं पैराशूट पहन के, ज़ूइंग करके नीचे उतरते हैं, हम जाके अटैक करते हैं, उसी तरह से इंडिया had done a similar operation just like that game by dropping army people from choppers and helping Maldivian president. मतलब Maldivian president का जान बचाया है इंडियन गवर्नमेंट ने 1980 में. और तब से लेके इवन Maldives गवर्नमेंट, दे ट्रीटेड इंडिया वेरी वेल एंड दे टोल्ड दैट इंडिया कम्स फर्स्ट देन कम्स अदर नेशन. एंड इस प्रोसेस में इंडिया हैड अ स्ट्रॉन्ग होल्ड एंड अ स्ट्रॉन्ग सपोर्ट फ्रॉम Maldivian गवर्नमेंट टू. सो दिस वॉज द फैक्ट गाइस. फिर उसके बाद 2014 में Maldives had faced an issue of drinking water. तभी भी इंडिया हैड प्रोवाइडेड देम ड्रिंकिंग वाटर थ्रू चॉपर्स एंड एयर सप्लाई एंड दे हैड सपोर्टेड Maldives इन द ईयर 2014 आल्सो. एंड ड्यू टू दैट वी आल्सो गिव देम अ टूरिस्ट अपॉर्चुनिटी फ्रॉम इंडिया. मतलब कोविड के टाइम में Maldives हैड सफर्ड अ ग्रेट लॉस एंड Maldivian प्रेसिडेंट हैड रिक्वेस्टेड
आर नेशन एंड पीएम मोदी जी की हमें बहुत ही ज्यादा नुकसान फेस करना पड़ रहा है, तो उस वजह से आवर गवर्नमेंट सपोर्टेड देम बाय गिविंग देम टूरिज्म अपॉर्चुनिटी बाय सेंडिंग आवर पीपल, इंक्रेजिंग आवर पीपल कि चलो मालदीव्स, मालदीव्स इज एग्जॉटिक लोकेशन। जैसे कि आप जानते हैं कोविड के टाइम से लेके उससे पहले भी या आज तक लोग ज्यादातर मालदीव्स जाते हैं, एंजॉय करते हैं, शादी के बाद हनीमून मनाने जाते हैं, सेलिब्रिटीज आर गोइंग देयर, दे यूज टू पोज exotically in Maldives and promote Maldives. They also were doing ads for Maldives ki come to Maldives, visit Maldives, aur bahut sare tourist packages mein Maldives ka naam ko encourage kiya jata tha, include kiya jata tha. So this was an order from Indian government also ki we should promote Maldives so that they get financially strong. Due to COVID they went in loss. So this much support we have done to Maldives from past, from 1980 till now. But अभी चलते हैं मसले की तरफ कि व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड। तो चाइनीज गवर्नमेंट को भी इंटरेस्ट था मालदीव्स में, चाइना हैड अ ग्रेट इंटरेस्ट ओवर मालदीव्स। फिर चाइनीज लोगों को ऐसे लगता था कि हमें मालदीव्स का कब्जा लेना चाहिए और वी शुड बिकम द मेन अथॉरिटी देयर एंड नॉट इंडिया। जैसे कि आप जानते हो दोस्तों चाइना और इंडिया का मीठा संबंध है ही, तो चाइनीज प्रीमियर फेल्ट दैट कि मालदीव्स में वी शुड बी एन इंपॉर्टेंट पर्सनल। और थोड़ा बहुत तो चाइना से मालदीव्स को अप्रोच करने की कोशिश भी किया उन्होंने, मतलब दे वेंट एंड स्पोक टू द मालदीव्स पॉलिटिशियंस कि आप इंडिया को इतना सपोर्ट क्यों कर रहे हो, आप हमारे तरफ आ जाओ ना, हम आपको बेटर अपॉर्चुनिटीज बिल्ड करके देंगे, आपको एक बहुत अच्छे अच्छे ब्रिजेस या समंदर के ऊपर एक बहुत एक्जॉटिक आइलैंड्स, वो सब हम आपको बिल्ड करके देंगे एंड वी विल बी द सोल सपोर्टर ऑफ यू, सो यू कम टू आवर साइड। तो चाइना ने ये कोशिश की कि मालदीव्स को अपने तरफ खींचने की, बट इवन देन मालदीवियन पॉलिटिशियंस डिडंट एक्सेप्ट दैट। और जो मालदीव्स के जो प्रीवियस प्रेसिडेंट थे इब्राहिम, उन्होंने भी चाइना से स्ट्रिक्टली कह दिया था कि मैं इंडिया का साथ नहीं छोड़ूंगा बिकॉज इंडिया हैज बीन लाइक अवर गॉड फादर टू बी हॉनेस्ट फ्रॉम प्रीवियस टाइम्स। तो उसके बाद उन्होंने चाइना का ये ऑफर ठुकरा दिया था, फिर उससे चाइना मतलब भड़क गया था, ही वॉज वेटिंग फॉर अ परफेक्ट चांस to take control of Maldives and destroy India. तो ऐसा है guys, recently जैसे last year में 2023 में a new president called Mohammed Mohisu has been elected in Maldives. और information का ये कहना है Mohammed Mohisu is through Chinese premier, मतलब जो Mohammed Mohisu है he is having a great connection with China. और उसी वजह से ही हैड इंप्लॉयड अ लॉट ऑफ रूल्स इन मालदीव्स कि इंडियन आर्मी को वापस चले जाना चाहिए। मतलब ये मैंने आपको बात नहीं कही कि अभी भी इंडियन आर्मी मालदीव्स में है प्रोटेक्टिंग मालदीव्स, वी आर हैविंग लॉट्स ऑफ ट्रूप्स इन मालदीव्स फ्रॉम इंडिया एंड नाउ मोहम्मद मोहिसु इज सपोर्टिंग चाइना स्ट्रांगली एंड ही इज टेलिंग दैट इंडियन आर्मी शुड गो बैक फ्रॉम मालदीव्स, वी डोंट वॉन्ट इंडियन आर्मी हियर। तो ऐसे उन्होंने स्लोगन्स भी लिखा था इंडियन मिलिट्री आउट फ्रॉम हियर। तो मोहम्मद मोहिसु जैसे इलेक्ट हो गए वो थोड़ा इंडिया की तरफ थोड़ा अपना मीठा संबंध दिखाना चालू कर दिया उन्होंने और वो ज्यादातर चाइनीज को सपोर्ट करना चालू कर दिया। सो दिस इज व्हाट इज हैपनिंग इन मालदीव्स गाइस, फ्रॉम पास्ट टू इयर्स दिस इश्यू हैज बीन हैपनिंग इन मालदीव्स। और जैसे कि मोदी जी को ये मतलब मोदी जी स्ट्रांगली बिलीव दैट मालदीव्स इज अवर सपोर्टिंग नेशन और हमें मालदीव्स को सपोर्ट करना चाहिए, टिल नाउ मोदी जी वॉज सपोर्टिंग। एंड सून एज Mohammed Mohisu started doing this kind of tricks, Modi ji felt that instead of Maldives, we should just try out our own island Lakshadweep also. मतलब लक्षद्वीप के इनाग्रेशन में वो गए थे और लक्षद्वीप को उन्होंने इनाग्रेट किया, फिर लक्षद्वीप के कुछ ट्वीट्स को उन्होंने अपने ट्विटर में पब्लिश किया, ही ओपनली पब्लिश सेइंग दैट लक्षद्वीप इज ऑल्सो अ गुड स्पॉट because Mohammed Mohisu is acting funny like this, he is mixing with China and he is throwing our military out, he is showing some hatred towards our nation, matlab India bola to aise kaise aise wo feeling vyakt kar rahe hain। to us wajah se Modi ji bhi naraz ho gaye aur unhone Lakshadweep ko promote karne ke liye recently he went to Lakshadweep couple of days back and he inaugurated some islands there। to be honest guys Lakshadweep is a small island if you don't know compared to Maldives। तो मालदीव्स की तरह हजारों आइलैंड लक्षद्वीप में नहीं है, लक्षद्वीप जस्ट हैज ओनली 36 आइलैंड आउट ऑफ विच 10 आइलैंड्स आर ह्यूमैनिटेरियन फ्रेंडली, मतलब सिर्फ 10 आइलैंड में इंसान रहने लायक हैं लक्षद्वीप में। सो लक्षद्वीप इज अ स्मॉल आइलैंड। सो मोदी जी जस्ट वेंट देयर एंड प्रमोटेड लक्षद्वीप कपल ऑफ डेज बैक एंड ही स्टार्टेड पुटिंग पोस्ट ऑन ट्विटर की प्लीज विजिट लक्षद्वीप, लक्षद्वीप इज अ गुड प्लेस। तो यह देखते ही मालदीवियन गवर्नमेंट और भड़क गई। And that time when Modi ji was in Lakshadweep, Maldives president,
Mohammad Mohisu was in China discussing with Chinese Premier and having coffee with Chinese President. तो ऐसा रूल वहां से जैसे उनको पता चला, Maldives politicians started degrading India. All of a sudden, वो सब इंडिया का भूल गए, मतलब इंडिया ने जो उनको मदद किया वो सब they forgot completely and they suddenly started degrading India by saying shit against our nation. और सबसे पहले there is a politician called Zahid Ramiz. He says, मैं नोट बना के लाया हूं, he says that move of India was great but they can't compete with us because इस शहर में लोग सड़क पे आज भी टट्टी करते हैं और एक टट्टी वाला देश हमें कोई कंपटीशन नहीं दे सकता. This was the first comment from Zahid Ramiz, a politician of Maldives. और second comment from Mariam Shuna, a lady politician, she's commenting like Modi ji is a puppet of Israel. और इसराइल का ये जो कठपुतली है वो क्या हमारा सामना करेगा, इनका देश तो पूरा गोबर में ही है और गोबर में चले जाएगा. दे आर कॉलिंग अवर नेशन अ शिटी नेशन ऑल ऑफ अ सडन. जो इंडिया 1980 से लेके आज तक उनको सपोर्ट किया, सडनली दे आर चेंजिंग टुवर्ड्स चाइनीज गवर्नमेंट. दे आर स्टार्टिंग टू सपोर्ट चाइनीज गवर्नमेंट एज मोहम्मद मोहिसु बिकेम अ प्रेसिडेंट ऑफ मालदीव्स एंड सडनली दे आर डिग्रेडिंग इंडिया, forgetting all the friendship ties and all the support they received from India, and suddenly they are planning to throw out Indian military also outside. So this is what an actual current situation is going on, guys. So इसी वजह से big big celebrities, big big cricketers और सारे देशभक्त जो भारत के हैं वो ये चाहते हैं कि हम Maldives न जाए and we will promote a small island called Lakshadweep, an Indian island. तो मोदी जी का भी यही कहना है कि even this island can be developed. So अभी Maldives वाले हमारे एहसान भूल गए तो भूल जाने दो, हम वहां जाएंगे ही नहीं. They are trying to insult us. They are wanting to tie up with our enemy nation China. So we are not interested to go there. We will promote Lakshadweep, a small island, and we'll all go for tourism there. और ऐसे भी कुछ ट्वीट्स आए हैं कि सेलिब्रिटीज सेइंग दैट वी हैव कैंसल्ड आवर टिकट एंड वी विल ऑल गो टुवर्ड्स लक्षद्वीप. सो दिस इज व्हाट इज द इश्यू हैपनिंग नाउ गाइस. तो मैं आपसे यही चाहता हूं कि आप इस इश्यू के बारे में क्या सोचते हैं. व्हाट डू यू फील एग्जैक्टली अबाउट दिस इश्यू? विल इंडिया वर्सेस मालदीव्स टाई अप? क्या वो अपने आपस में एक पीसफुल ट्रीटी क्रिएट करेंगे? क्योंकि इंडिया का तो वैसे बहुत दुश्मन है, जैसा कि चाइना हो, पाकिस्तान हो. अगर मैं आपसे कहूं कि इंडिया का और चाइना का दुश्मनी बढ़ गया, इंडिया और पाकिस्तान में लड़ाई छिड़ गया, तो आपको यह बात कोई नई नहीं लगेगी. बट इंडिया एंड मालदीव्स, so this is totally a new issue guys. और मैं भी honestly चाहता हूं कि इंडिया और मालदीव के फ्रेंडशिप रिलेशन में कोई दरार ना पड़े. तो आप इसके बारे में क्या जानते हो या आप इसके बारे में क्या चाहते हो, आप मेरे कमेंट बॉक्स पे छोड़ सकते हो. What are you thinking about this issue? You can leave it in my comment box. और अगर आपको इस इश्यू के बारे में कुछ ज्यादा इंफॉर्मेशन है वो भी आप मेरे कमेंट बॉक्स पे छोड़ सकते हो गाइस. So, ऐसे इंफॉर्मेशन के लिए प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल. वंस अगेन आई एम सेइंग यू विल बी हैविंग एन एक्साइटिंग इंफॉर्मेशन ऑफ इवन फॉरेन लैंड जस्ट लाइक दिस इन जस्ट कपल ऑफ मिनट्स ऑन वन एंड ओनली गॉड्स डीमन चैनल. अगर आप इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो करना चाहते हो, माई इंस्टाग्राम आईडी इज gods_demon_8. सो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल फॉर फर्दर कॉन्टेंट गाइस. तो उतना ही आज के लिए एंड आई विल बी बैक विथ एनी मोर इंपॉर्टेंट इन्फो इस केस के बारे में अगर मुझे मिला तो आई विल बी बैक विथ इट. टिल द नेक्स्ट टाइम गाइस, दिस इज योर निरंजन आयंगर एके गॉड्स डीमन, एंड अंटिल द नेक्स्ट टाइम टेक केयर एंड थिंक व्हाट एग्जैक्टली इज गोना हैपन. सी या, टाटा, बाय गाइस.